हेलो गाइस। आज मैं आपको एक ऐसे इंडियन आर्टिस्ट से मिलवाने वाला हूँ जो अपनी आर्ट को किसी ब्रश या पेंट से नहीं बल्कि एक सिंपल सादे से टाइपराइटर से बनाते हैं। जी हाँ गाइस, सिर्फ टाइपराइटर से वो ऐसी पेंटिंग बना डालते हैं जो आपने कभी सपने में सोची भी नहीं होगी। मिलिए ऐसे गुरुमूर्ति से जो कि बेंगलोर से बिलोंग करते हैं और अपनी इसी यूनिक आर्ट की वजह से वो पूरी दुनिया में पेंटर और आर्टिस्ट में बहुत ज़्यादा फेमस भी हैं। ये इंटरेस्टिंग फैक्ट जान के आपको कैसा लगा ये कमेंट सेक्शन में लिख कर ज़रूर बताएं।